پچھلی قسط میں آپ نے دیکھا کہ جہانگیر کے عہد حکومت میں مغلیہ طرز مصوری اپنے عروج پر پہنچا۔ جہانگیر کی ذاتی دلچسپی نے اس فن کے ارتقاء پر بہت اثر ڈالا۔ وہ تصویروں کو دیکھ کر ان کے بنانے والوں کی پہچان کر لیتا تھا۔ جہانگیر کے دور میں فارس کے آخری مصور آئے، پھر یہ سلسلہ ختم ہو گیا۔ جہانگیر اور اس کے دربار کے پینٹروں کے درمیان جو گہرے رابطے تھے، وہ اس کے جانشین شاہجہاں سے نہیں رہے۔ لیکن شاہجہاں کا دور حکومت زبردست فنی سرگرمیوں کا دور تھا۔ جہانگیر کی طرح شاہجہاں کی سرپرستی صرف پینٹنگ کے فن تک محدود نہیں تھی، بلکہ تمام فائن آرٹس اور اپلائیڈ آرٹس کے لیے تھی، جس کی وجہ سے تمام فنون کو پھلنے پھولنے کا موقع ملا۔ اس بادشاہ کا نام خاص طور سے فن تعمیر سے وابستہ ہے، اور بہت سی عظیم الشان عمارتیں جو دنیا بھر میں مشہور ہیں، اس کے دور حکومت میں تعمیر ہوئی۔ دلی کا قلعہ، جس کے بننے کے کچھ دنوں تک ہی اس کی بادشاہت قائم رہی، اس کی شاہانہ عظمت کی بہترین یادگار ہے۔ یہ تمام پرشکوہ عمارتیں جب اپنے معمار کے تصرف میں آئیں، تو اپنی دیواروں کی زرق برق آراستگی کی وجہ سے عظمت کی بلندی پر تھیں۔ شاہجہاں کے زمانے میں کلچرل فیلڈ میں زیادہ انویسٹمنٹ ہوتا ہے، تو اس کا اندازہ ہمیں پھر سے دیکھنے کو ملتا ہے کہ جیسے تاج محل بنا دیا، ادھر دلی میں لال قلعہ ہو گیا، پھر مسجد جامع مسجد بنا دی، پینٹنگس پہ بہت زور ہے۔ تو ایسا بھی نہیں ہے کہ اس نے بہت برباد کیا۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ارے شاہجہاں نے بہت مغل ٹریزری کو برباد کیا ہے، ویسا بھی نہیں ہے کہ جو پیسے جو خرچ کیے ہیں، شاید جو آرمی پہ جو اینول خرچ ہوگا مغل آرمی پہ، اس کا شاید 1% بھی نہیں رہا ہوگا، لیکن 1% بھی نہیں رہا ہوگا، لیکن اس کے باوجود بھی جو کنٹریبیوشن ہے آرٹ اینڈ آرکیٹیکچر کے فیلڈ میں، خاص طور سے شاہجہاں کے دور میں، وہ بہت آل اوور ٹو فار پیپل ٹو سی۔ تو بلڈنگس میں اور پینٹنگس میں، اور یہ کچھ نیا نہیں کہ اس طرح سے کہ بالکل ریولوشنائز کر دیا، ایسا نہیں تھا۔ وہ جو پہلے چل رہا تھا اکبر کے زمانے میں، جہانگیر کے زمانے میں، اس کو آگے بڑھایا ہے اور زیادہ گرینڈر دکھایا ہے۔ جیسے تاج محل کو بنا دیا، یہ جو یہاں لال قلعہ جامع مسجد، اس کے یہاں گرینڈر دیکھنے کو زیادہ ملتا ہے۔ لیکن یہ مغل اپروچ ہے ٹو پولیٹکس آلسو، کہ اپنی پولیٹیکل ایکسیلنس کو، پاور کو، ڈومینیشن کو دکھانے کے لیے انہوں نے اس فیلڈ میں بھی انویسٹ کیا ہے، آرکیٹیکچر کے سہارے، پینٹنگس کے سہارے، کہ دیکھ لو کہ کتنا گرینڈ اچیومنٹس ہیں ان کی۔ اس کے دور میں کوئی بھی منیئچر مکمل نہیں سمجھی جاتی تھی جب تک کہ اس کے حاشیے بہترین ڈھنگ سے آراستہ نہ ہوں۔ ان میں شوخ رنگ کے پھولوں، تتلیوں اور چڑیوں کی تصویریں ہوتی تھیں۔ تصویروں کے حاشیوں میں پھول پتوں کے نقش و نگار کے درمیان انسانوں کی کھڑی بیٹھی ہوئی حالت میں تصویریں دکھانے کا رواج
आम था। इसी तरह की नक्काशी सबसे पहले जहांगीर के दौर में शुरू हुई। शाहजहां के दौरे हुकूमत में इस तरह की तस्वीरों को खुसूसी अहमियत हासिल हुई और बेशतर तस्वीरें इसी तरह की बनाई जाती थीं। बादशाह के हुक्म पर काफी बड़ी तादाद में इस तरह की मिनिएचर तैयार की गईं, जिनके हाशियों पर इसी किस्म की चीजें और डिजाइन बनाई गई थी। ये वो वक्त था जब ताजमहल बना और मुगल सल्तनत अपने उरूज पर थी। शाहजहां के जो वक्त की बनाई हुई काम जो है, वो रेम्ब्रांड जैसा आर्टिस्ट, जिसे हम बरोक पीरियड का जो है रेनेसांस के बाद यूरोप में आज भी बहुतों का, मेरा तो बहुत ही चहीता आर्टिस्ट है वो मुग़ल के पेंटिंग से कलेक्शन रखते थे। और जब उनको कोई ओरिएंटल थीम या बिब्लिकल थीम बनानी होती थी जैसे, तो वो उससे रेफरेंसेस भी लेते थे। तो ये एक आप समझ सकते हैं कि अब किस पैमाने पे जो है वो सर्कुलेशन है मुग़ल आर्ट का और मुग़ल पेंटिंग का। देखिए, उनकी सबसे बहुत ही मशहूर जो आज क्वीन कलेक्शन में है विंडसर कैसल में, पादशाह नामा, जो आई थी नेशनल म्यूजियम में बहुत दिन, और आपको उसके वो भी मिल जाएंगे। उस वक्त के मिनिएचर आर्ट्स शाही मुगल खानदान के खाकों पर मुश्तमिल होते थे। इसके हिमायती इब्तदाई दिनों से लेकर 17वीं सदी के वुस्त तक अकबर के ख्याल के परवरदा कौमी खाकों के एल्बम से मुतासिर थे। लेकिन शाहजहां ने उनमें नुमाया तब्दीलियां की और उसे उस वक्त के मुताबिक बनाया। उन तस्वीरों में तारीखी शख्सियतें सिर्फ तन्हा ही नहीं बल्कि इज्तिमाई तौर पर भी होती, और उनके अहम ओहदेदारान हाशिए पर उनके चारों तरफ होते। सारी तस्वीरें एक ही तरतीब में होती, वो गर्चे दूसरों से ज्यादा आरास्ता होती। शाहजहां तो ज़्यादातर अपनी बिल्डिंग्स में उसका इंटरेस्ट आर्किटेक्चर में था, मगर शाहजहां बहुत अच्छा जेमोलॉजिस्ट था। जहांगीर ने अपने जहांगीर नामा में लिखा है कि मैं ये रूबी जो मेरी मदर ने मुझे दी है वो मैं शाहजहां को गिफ्ट कर रहा हूँ, सिर्फ इसलिए क्योंकि मैं जानता हूँ कि मेरा बेटा बहुत अच्छा जेमोलॉजिस्ट है। और आप देखो कि उसकी वो जेमोलॉजी की जो टेक्निक है वो आपको उसके सारे आर्किटेक्चर में दिखेगी, चाहे वो ताज का डेकोरेशन हो, चाहे वो रेड फोर्ट का हो, चाहे किसी का भी हो। रहा जहाँ तक शाहजहां का समय, शाहजहाँ के का पहला जो एक लगाव था वो आर्किटेक्चर से था, और दूसरे नंबर पर उसका जो लगाव था वो जेम्स वगैरह के सेटिंग पर, ऑर्नामेंट्स वगैरह के सेटिंग का बहुत ज़्यादा शौक़ था। ऐसा लोग कहते हैं कि अच्छे से अच्छे ज्वेलर नहीं बता सकता था कि इस हीरे की कीमत क्या होना चाहिए या इसकी फाइनेस्ट क्वालिटी क्या होना चाहिए। और जहांगीर वो शाहजहाँ इस बात को जानता था, बता देता था कि ये हीरा इतनी कीमत का होना चाहिए या इसमें ये क्वालिटी है और ये क्वालिटी नहीं है। तो शाहजहाँ के लगाव जो थे दो अलग अलग तरह से थे। और सामने दिखता है ताजमहल जैसी जगह उसने बनाई, दिल्ली जैसा पूरा का पूरा लाल किला खड़ा कर दिया, शाहजहाँबाद तो मिट गया भले ही,
लेकिन सारा का सारा जो पुराने स्वरूप मिलते हैं उसमें एक भव्य पूरा का पूरा नगर बसाया हुआ था जो अद्भुत था। ऐसा लगता था जिस सपने में से निकल करके आ गया हो, यहाँ जहाँ शाहजहाँ ने किया। तो एक आदमी के पास इससे ज़्यादा क्षमताएँ नहीं हो सकती कि वो 10 जगह अपने को बांट सके। उसने चित्रकला में चितेरे रखे, जो स्टूडियो था वो बाकायदे वैसी को ऐसा था, उसमें कहीं कोई कमी नहीं हुई, चित्र भी बने, लेकिन उसका ध्यान इनकी तरफ नहीं था। उसने जो उसका स्वरूप था, उसका जो चरित्र था, वो भव्यता का था, जो हीरे जवाहरात के साथ खेलने का चरित्र था, वो इन चीज़ों के साथ ज़्यादा जुड़ाव रहा। और ऐसा कहते हैं कि मुग़ल साम्राज्य में भी सबसे ज़्यादा धनी पीरियड जो है, संपन्न पीरियड, शाहजहाँ के समय में ही था। शाहजहाँ के समय मुग़ल आमदनी जितनी थी उतनी इसके पहले ना अकबर के समय में थी, ना इसके पहले ना जहांगीर के समय में थी, ना बाद में औरंगजेब के समय में थी। शाहजहाँ का सबसे ज़्यादा संपन्न पीरियड है, इसलिए उसके चित्रों में जो ख़ास बात मिलती है वो ये है कि भव्यता बहुत है। स्वरूप में कोई फ़र्क नहीं आया है, लेकिन भव्यता बढ़ गई है। वस्त्र हैं तो उन पर गोल्ड वर्क बहुत ज़्यादा है, ताज है तो ताज बहुत खूबसूरत बना हुआ है, हर चीज़ में भव्यता दिखाई देती है। जो स्प्लेंडर है, जो जो राजकीय भव्यता दिखाई देती, वो शाहजहाँ के चित्रों में दिखाई देती है। इस अहद में मुल्क के मुमताज फनकारों के ज़ेर निगरानी चंद मुसव्विरों और मुसन्निफों की मिनिएचर की तख्लीक के लिए तकर्रुरी भी हुई। मोहम्मद फ़कीरुल्ला खां एक बहुत बड़े पेंटर थे, जिनके मुआविन एक बेहतरीन खाका निगार पेंटर मीर हाशिम थे। मोहम्मद फ़कीरुल्ला खां का अहम काम निगरानी करना था और रंगारंग हाशियों के साथ खत्ताती और मुसफ़िरी ख़ास तौर से मीर हाशिम और उसके दूसरे भाइयों ने की थी। शाहजहां के दौर में ये मुसव्विरी खालिस देसी तर्ज की थी और उन मुसव्विरों में अकबर और जहांगीर की तरह हिंदू दस्तकारों की भी शमूलियत लाजमी तौर पर थी। जिस तरह दीगर मुग़ल हुक्मरानों के यहाँ मुसफ़िरों की भीड़ जमा रहती थी और उनकी सरपरस्ती पर मुनहसिर थी, शाहजहाँ ने उनमें से चंद माहिरीन को ही ज़ेरे मुलाजमत रखा। उसने अनजाने में इस फ़न को गैर मरकूस कर दिया और शाही इजारादारी इस पर से कम हो गई। शाहजहाँ थे वो अपना जो रुतबा है, जो अपना एक पातशाह का जो एक दर्जा है, वो उसको दिखाने में दर्शाने में बहुत शायद यकीन रखते थे। और क्योंकि वो भी एक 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 बात आप खुद ही इस बात से सहमत रखती होंगी कि एक एक बात वो एक पॉलिटिकल टूल भी बन जाता है। वो फनकार जिनकी मुलाजमत ख़त्म हो गई थी, उन्होंने रऊसा और वज़रा से ख़ुद को वाबस्ता कर लिया और उन्हें भी इस बात पर फ़ख्र था कि उनके पास शाही फनकार हैं। अब ये सिर्फ शाही हवेलियों या मौसम गर्मा के घरों और बैठक खानों की सजावट के लिए ही महदूद नहीं रह गए थे, बल्कि इन अरकान शाही ने अपने घरों की दयारों को सजाने और अपने अहले खाना को लाफानी बनाने के लिए इन फनकारों को अपने यहाँ ज़ेर मुलाजमत रख लिया। इस वक्त पेंटिंग सिर्फ मुग़ल दरबारों तक ही महदूद नहीं रह गई। दूसरी सल्तनतें
जैसे दक्कन में बीजापुर की सल्तनत ने भी इन दस्तकारों को अपने महलों की दीवारों और तस्वीरी किताबों को बनाने के लिए रख लिया। शाहजहां के अखीर दौर तक हालात से मजबूर होकर फनकार धीरे धीरे दो तबकों में बट गए। एक तबका माहिरीन का था, जिन्हें शाही सरपरस्ती हासिल थी, और दूसरा बड़ा तबका, जो बहुत महारत भी नहीं रखता था, बगैर किसी सरपरस्ती के अपने हुनर को बरकरार रखने की जद्दोजहद कर रहा था। वो दूसरा तबका शुमाली हिंदुस्तान के शहरों में मुंतशिर हो गया और उस पर से शाही तसल्लुत कम हो गया था, इसलिए उनकी तस्वीरों को मकबूलियत हासिल होने लगी। इससे ये मिनिएचर आर्ट धीरे धीरे तिजारती भी बन गया। दौलतमंद लोग इसे खरीद लेते, हरचंद की फनकारों को उनकी मेहनत के मुताबिक कीमत तो नहीं मिलती, लेकिन दौलतमंद लोग अपने मायार के मुताबिक जो मुआवजा तय करते वो उन्हें दे देते। शाहजहां के वक्त तक ये एक किस्म से समझ लीजिए आर्टिस्टिक टूल तो था ही, पर हाँ एक जिसे हम लोग शुरू शुरू में पॉलिटिकल और आर्टिस्टिक की बात कर रहे थे, तो शाहजहां के वक्त में ये लगता है कि हाँ ये इसकी ज़बान अब उस उरूज तक पहुंच गई है कि जहां पे ही वो वाकई में थे, बहुत सिस्टमेटिकली ये जो है वो सिर्फ आनंद और रस के लिए ही नहीं, और बल्कि ये एक जो और फलसफे के लिए भी नहीं, बल्कि ये एक पॉलिटिकल टूल की तरह भी इस्तेमाल किया जा रहा है, जस्ट लाइक पब्लिक मॉन्यूमेंट्स, लाइक पब्लिक आर्किटेक्चर। एक सनती निज़ाम भी शुरू हुआ जहां फनकारों को एक हॉल में रखा जाता और उनके जरिए बनाई गई मशहूर तस्वीरों या किसी बड़ी शख्सियत के खाकों को बेचा जाता। ये फनकार अपने असली फन को पेश करने और ख़ास तौर से फैमिली पोर्ट्रेट बनाने के लिए हर वक्त तैयार रहते, लेकिन उनकी तस्वीरें आला दर्जे की नहीं होती थी। ये आर्ट बज़ाहिर असल से इतनी मुशाबहत रखते थे कि उनके ज़ाब्ता होने का इम्कान न था। तस्वीरों में हमाहंगी की एहतियात रखने के बावजूद रंगों की कसरत और सुनहरेपन का बेजा इस्तेमाल साफ झलकता था। मौजू बहुत खूबसूरत होने के बावजूद अजूबा और गैर फितरी नजर आता था। टेक्निक और ड्राइंग की क्वालिटी में तो रिवायती तर्ज और हुनरमंदी मलहूज होता, लेकिन रंगों का वाफिर इस्तेमाल और तफसीलात का इजाफा इसे काबिले दीद बनाता। इसे फनी कवा और बर्जस्तगी में सभी के साथ साथ फनकार के खालीपन का भी एहसास नुमाया होता है।
तो इन तीनों का जो अगर पीरियड देखें तो अकबर का सिंपल बड़ा सहज आर्ट का स्वरूप था जिसमें एलस्ट्रेशन था। अगर जहांगीर का देखें तो जहांगीर में व्यक्तिगत चित्रों की बात रियलिस्टिक तरीके से, यहाँ देखें तो इनके जीवन का ये था कि भव्यता बहुत थी, इन्होंने लकझक जितनी भी हो सकती थी सारी इमेजेस जो लगती हैं, और यहाँ तक कि वो बहुत शौक से बनवाते थे, यहाँ कई दिन तक एक पोर्ट्रेट के लिए बैठे और उन्होंने उस पोर्ट्रेट के नीचे अपने हाथ से लिखा है कि इसमें मेरी छवि है, मेरे हिसाब से जैसा मैं हूँ वैसी है, ये लिखा है इसने कि जैसा मैं हूँ वैसी है इसमें। तो इतना सब टाइम उसके पास भी था, वो करता था ये सब, मगर रुचियाँ थोड़ी सी अलग थी। 1658 में शाहजहां अपने तीसरे बेटे औरंगजेब के जरिए माजूल कर दिए जाते हैं। ये वाकया अकबर की ताजपोशी के 100 साल बाद सामने आता है। ये 100 साल जो 16वीं सदी के वुस्त से 17वीं सदी के वुस्त तक है, इस अहद में मुगलिया दबिस्तान मुसफरी एक जिंदा फन की शक्ल में रही। आज की किस्त में आपने देखा कि शाहजहां ने फन तामीर को ज़्यादा फ़रोग दिया, हालांकि उसके दौर में भी मुसव्वरी आला दर्जे की थी और ख़ास तौर से तस्वीरों के हाशियों पर तवज्जो दी जाती थी। शाहजहां ने मुसव्वरों की तकरूरी घटा दी, लिहाजा कई मुसव्वर शाही दरबार छोड़कर रऊसा और वज़रा के साथ वाबस्ता हो गए।